अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू जस्ट ड्राइव इट। अपनी इंट्रोडक्टरी वीडियो में जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि इस चैनल के ज़रिए आप तक मुख्तलिफ़ गाड़ियों के बारे में मुफीद मालूमात पहुंचाई जाएंगी, तो आज मैं हाज़िर हूं अपनी पहली गाड़ी की मालूमाती वीडियो के साथ। आज की वीडियो में जिस गाड़ी का रिव्यू मैं करने जा रहा हूं वो एक क्लासिक कार है जिसका शुमार दुनिया की बेहतरीन सुपर लग्जरी कार्स में होता है। ये कार है रोल्स रॉयस सिल्वर शैडो। दोस्तों, गाड़ी के रिव्यू से पहले आपको रोल्स रॉयस कंपनी का मुख्तसर सा तारुफ करवाता चलूँ। रोल्स रॉयस कंपनी ने 1904 से गाड़ियाँ बनाने का आगाज़ किया। ये कंपनी ना सिर्फ गाड़ियाँ बनाती है बल्कि दुनिया की दूसरी बड़ी कंपनी है जो कि हवाई जहाज़ों के इंजन बनाने से लेकर समंदरी मशीनी आलात बनाने और एनर्जी के शोबे से भी वाबस्ता है। तो आइए अब आपको बताते हैं रोल्स रॉयस सिल्वर शैडो के बारे में। ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये सिल्वर शैडो का ढांचा है। ये मुनफरिद मोनोलॉक बॉडी पर मुश्तमिल है। ये इस लिहाज से दुनिया की मुनफरिद गाड़ी है कि इसका ना तो निचला ढांचा अलग है और ना ही किट शेप, यानी इसकी सीटों के अलावा इसकी बॉडी का कोई भी हिस्सा अलग से निकाला नहीं जा सकता। इसमें एक और मुनफरिद फीचर डिस्क ब्रेक है जो कि रोल्स रॉयस ने पहली बार अपनी किसी भी गाड़ी में इस्तेमाल किया था। इस गाड़ी के कुछ फीचर्स और पार्ट्स ऐसे हैं जो कि रोल्स रॉयस ने अपनी ही एक और गाड़ी फैंटम में भी इस्तेमाल किए हैं। जब हम मुस्तकबिल में फैंटम का रिव्यू पेश करेंगे तो यकीनन आपको मुमासलत का अंदाज़ा हो जाएगा। अभी वापस चलते हैं सिल्वर शैडो की तफसीलात की तरफ। ये गाड़ी 1965 से लेकर 1980 तक बनी, जो कि 15 साल बनते हैं, और दुनिया में इस वक्त 30,057 गाड़ियाँ मौजूद हैं। इस गाड़ी की लंबाई 5.169 मीटर है, चौड़ाई 1.803 मीटर है, ऊंचाई 1.518 मीटर है और इस गाड़ी का टोटल वज़न 2108 किलो है। ट्रांसमिशन यानी कि गियर जो कि ऑटोमेटिक थे। 1965 से लेकर 1970 तक बनने वाली गाड़ियों में 4 ऑटोमेटिक गियर थे जो कि सिर्फ बरतानिया के लिए थे। बाकी गाड़ियों में 3 ऑटोमेटिक गियर थे। लेआउट की बात करें तो फ्रंट साइड इंजन था, रियर व्हील ड्राइव ये गाड़ी थी। बॉडी स्टाइल में ये 4 दरवाज़ों वाली और 2 दरवाज़ों वाली दोनों बनाई गई थी। व्यूअर्स, ये एक ऐसी गाड़ी थी जो कि हर बिजनेसमैन या उस दौर का हर अमीर बंदा चाहता था कि ये गाड़ी उसके पास हो। व्यूअर्स, यहाँ पर आपको एक दिलचस्प बात बताता चलूँ। 1976 में जब सऊदी शाही फरमारवा शाह खालिद बिन अब्दुल अजीज़ पाकिस्तान के दौरे पर थे तो उन्होंने उस वक्त के पाकिस्तानी वज़ीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो को ये गाड़ी तोहफे के तौर पर दी थी। उसके बाद ये गाड़ी सरकारी गाड़ी के तौर पर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के ज़ेरे इस्तेमाल रही। इसके अलावा पाकिस्तान के मेहमानों जैसा कि शेख सुल्तान बिन नहयान, प्रिंस करीम आगा ख़ान, लेडी डियाना, चाइनीज़ वज़ीर आज़म, जापानी वज़ीर आज़म, थाईलैंड के वज़ीर आज़म, ब्रुनेई के वज़ीर आज़म और मलका के दौरों के दौरान इस्तेमाल की जाती रही। ये गाड़ी अब पाकिस्तान मोनूमेंट इस्लामाबाद के म्यूज़ियम में मौजूद है। इसके अलावा ये गाड़ी मशहूर बॉक्सर मोहम्मद अली के ज़ेरे इस्तेमाल भी रह चुकी है। इस गाड़ी के अंदर बैठते ही आपको ऐसा महसूस होता है कि जैसे आप किसी 5 स्टार होटल में आ गए हैं। नहायत ही आरामदेह सीटें, नहायत ही पुरकशिश और दिलकश लगने वाला इंटीरियर। स्पीड मीटर, आरपीएम मीटर, स्टीयरिंग, ट्रांसमिशन देखकर ऐसा लगता था कि जैसे किसी ने लकड़ी पर नक्शो निगारी की हो। इस गाड़ी का इंटीरियर देखकर आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये गाड़ी अपने ज़माने का चलता फिरता 5 स्टार होटल था। इस गाड़ी की पिछली सीटें नहायत ही आरामदेह और पुरकशिश थीं। फुट पैड या फुट रेस्ट मौजूद होता था जो कि सफ़र को आरामदेह बनाने में बहुत ही मुफीद साबित होता था। अगर हम इसके इंजन की बात करें तो 1965 से लेकर 1970 तक बनने वाली गाड़ियों में 6.2 सीसी V8 इंजन इस्तेमाल किया गया था। 1970 से लेकर 1980 तक बनने वाली गाड़ियों में 6.750 सीसी V8 इंजन इस्तेमाल किया गया था जो कि उस दौर में जदीद इंजन समझा जाता है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो।
जिसमें हमने कोशिश की कि आपको रोल्स रॉयस सिल्वर शैडो के बारे में तफसील से बताएं। उम्मीद है ये आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रही होगी और आपने इंजॉय किया होगा। अपनी राय से हमें ज़रूर आगाह करें और हमें ये भी बताएं कि आप मज़ीद किस गाड़ी के बारे में जानना चाहते हैं। हमारी कोशिश रहेगी कि आपके लिए बेहतर से बेहतर रिव्यू लेकर हाजिर हों। बहुत शुक्रिया। नेक्स्ट वीडियो तक स्टे होम, स्टे सेफ। अल्लाह हाफिज़।